कभी कभी उठने का मन नहीं करता ना। कुछ समय ऐसा आता है कि जब कुछ भी करने का मन नहीं करता, न काम, न मेहनत, और यहाँ तक कि कुछ बातें भी करने का मन नहीं करता। लेकिन यही वो समय है जो किसी इंसान के फ्यूचर को डिसाइड करता है। इसी दिन में तो हर कोई व्यक्ति काम कर लेता है। असली इंसान वही है जो विपरीत समय में भी खुद को मोटिवेट रखता है और कार्य में निरंतर लगा रहता है।